तो मेरे भाई पहले वाला रील देखो यार। सलाम सलाम। ये लो अपनी सैलरी। साहब 2-4 दिन बचे हैं सैलरी में। तो 10 दिन के लिए हम लोग कलकत्ता जा रहे हैं दशहरा घूमने, तो हम सोचे तुम्हारा सैलरी दे दें। लो। शुक्रिया ठीक है, ध्यान रखना बाकी तुम है। साहब। बाकी अगर कुछ जरूरत हो तो कॉल कर देना, लॉक वॉक कर दूंगा, कोई गेस्ट आएगा तो बता दूंगा। ठीक है हम कॉल कर देंगे तुम्हें। ठीक है चलो। त्योहार का समय और साहब की तरफ से तनख्वाह। बहुत बढ़िया। बच्ची को चाहिए था ना खिलौना, वो दिलवा देंगे, और जो थोड़ा बहुत खर्चा था वो भी निपटा देंगे। तो ऐसा कौन करता है यार, देख लीजिए आप लोग।